What is oven? So oven is mainly an enclosed space जहाँ पे आप ड्राई हीट की मदद से अपनी कोई भी प्रोडक्ट को बेक कर रहे हो. Now there are three modes of heat. एक है कंडक्शन, एक है कन्वेक्शन एंड एक है रेडिएशन. So कंडक्शन इज द वन जहाँ पे आपकी जो वायर्स है वो कनेक्टेड है, जो आपकी रॉड्स है वो कनेक्टेड है एंड उस कनेक्शन के थ्रू आपकी हीट पास हो रही है. सेकेंड जो आपका कन्वेक्शन है उसमें रॉड्स है, हीट आ रही है इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू, लेकिन जो वो हीट है वो ट्रांसफर इधर उधर कैसे हो रही है, थर्मल एनर्जी के मदद से. दैट मीन्स कि उसमें फैन है, सो देयर इज अ थर्मल एनर्जी प्रेजेंट. नेक्स्ट रेडिएशन. तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है वो ऑलरेडी अपने आप इधर उधर घूम रही है, विच हैपेंस इन माइक्रोवेव ऑल्सो. दैट इज रेडिएशन.